आप सभी का एक नए ब्लॉग में मैंने एक नया डैश कैम ऑर्डर किया है गाड़ी के लिए, क्योंकि आप सभी को पता है आज के टाइम पे डैश कैम गाड़ी में होना कितना ज़रूरी है। ये है गाइस डैश कैम जो हमने ऑर्डर किया है। क्यूबो का ही हमने अमेज़न से मंगवाया है, क्यूबो स्मार्ट डैश कैम प्रो 2.7 के। एंड ये फ्रंट एंड रियर है, ये थ्री वे नहीं है। सो इसमें मतलब हम गाड़ी के अंदर वाला एरिया रिकॉर्ड नहीं कर सकते, बट मेन जो हमें चाहिए होता है फ्रंट के लिए एंड रियर के लिए, बिकॉज यू गाइस नो आज के टाइम पे डैश कैम होना एंड एक अच्छा डैश कैम होना कितना ज़रूरी है। एंड ये हमें 8K के अराउंड पड़ा। तो चलिए गाइस चलते हैं, डैश कैम गाड़ी में फिट करते हैं, एंगल सेट करते हैं, वायरिंग लगाते हैं उसकी पूरी, एंड देन आपको बताते हैं उसका फीडबैक एंड आपको उसके रिव्यूज़ देते हैं।
इंस्टॉलेशन हो चुकी है। ये इस डैश कैम से फ्रंट का व्यू है हमारा। यहाँ पे एक बटन दिया गया है, अगर हम इसको प्रेस करेंगे ये हमारा बैक का व्यू है। एंड आप देख सकते हैं क्वालिटी काफ़ी क्लियर है, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई दिक्कत है। हाँ ऑब्वियसली स्क्रीन में थोड़ा छोटा दिख रहा है, रीज़न बिंग ये स्क्रीन छोटी है, बट जब हम इसका डेटा एक्सट्रैक्ट करेंगे लैपटॉप में डालेंगे फाइल, सो ये एकदम ही क्लियर होने वाला है फुटेज। यू आर ऑल्सो ट्रैवलिंग टू लाइक आउट ऑफ स्टेशन, यू आर ट्रैवलिंग ऑन गोइंग ऑन रोड ट्रिप्स, आई वुड सजेस्ट कि आप लोग भी एक डैश कैम लगाएं, क्योंकि आज के टाइम पे डैश कैम बहुत ज़रूरी हो गया है। आप सब लोगों ने देखा होगा इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब वगैरह पे बहुत सारे रील्स, शॉर्ट्स, यूट्यूब वीडियोस आती हैं कि गलती दूसरे की होती है, बट लोकलाइट होने का फ़ायदा उठा के वो लोग एक्यूजेशंस लगाते हैं। सो उस केस के लिए ये डैश कैम आई वुड से बहुत ही नेसेसरी चीज़ है। एंड इफ़ इन केस आप लोगों को चाहिए कि कोई अच्छा डैश कैम ऐसा हो, सी ये मैंने रिव्यूज़ देख के मंगवाया है। आई विल ऑल्सो बी अपलोडिंग अनदर वीडियो इन अ मंथ और सो। मैं इसका पूरा फीडबैक दूंगा कि मेरे को क्या लगा, क्या है, वर्थ इट है या नहीं। बट इफ़ इन केस आपको अभी तुरंत चाहिए तो यू कैन गो फॉर दिस वन। मैंने एक वीडियो के शुरू में आपको बताया था कौन सा है, क्यूबो का 2.7 के रियर एंड फ्रंट कैम। ये 2 चैनल है, दैट मीन्स 2 चैनल मीन्स बाहर का एंड रियर पीछे का। 3 चैनल्स मीन्स अंदर डैशबोर्ड के अंदर, कार के केबिन के अंदर का भी रिकॉर्डिंग होती है, बट इसमें नहीं है वो। ये सिर्फ 2 चैनल है, बट येस यू कैन डेफिनेटली गो फॉर इट। हमें मेन जो है वो बाहर और रियर के लिए चाहिए, अंदर के लिए ना भी हो, नो इश्यूज़। मेन है कि बाहर और रियर की वीडियो कैप्चर होती चाहिए, एंड वो होगी इसमें। एंड मैं आपको इसका फीडबैक ज़रूर दूंगा कि ये कैसा है।